subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hey guys, तो आम कपिलास पलि आसलुनी अलरेडी तो से बाट दे गला बेलू गोटे जूलोजिकल पार्क मिल से आम ए जाऊँ समस्त पलि आसलुनी दीपू भाई आम खाली मोबाइल खेचार व्यस्त ए जाऊँ गोटे जूलोजी पार्क कपिलास प्राणी उद्यान तो आम जीवु ए भितर को देखिए कौन कौन सब जिन अच्छी चलो प्रथम ये टिकेट काटा पड़ो हाँ पूछ भाई टिकेट काटुंट देखुए टिकेट मूल्य मात्र 20 टଙ୍କା 4 जन आसचु अभी जीवु भितर को आम एंट्री करूँ टिकेट देखो गाइज आम ऑलरेडी पार्क भीतर को पलि आसलुनी देखी पारे गोटे पार्क अच्छी कपिलास तो भल पार्क गोटे आपण मैंने आसिक विजिट करेंगे ये पार्क को दीपू भाई भूक लगे देखी पारे डियर हरिण मान भी अच्छा कुंभीर अच्छी तो चलो कैमेरा खाली देखीदेला ये भीतर कौन अच्छे भीतर किसी ना बोधे डस्टबिन भी अच्छी जिन किसी ना कि अच्छी ना अच्छी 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 भालू फालू रखाई केटे बड़ पार्क जेटा पटे पछपटा बुलिक आस भीतर तो चढ़ई देखो गाई शुआ भितर रखाई पुणी विजिट करें देखी पारे बहुत बड़ बड़ शुआ भितर अच्छे देखिए उठे शुआ सब बहुत देखो गाई शंख चिल ये देखो गोटे कईछ देखिए पारे पार्क कईछ भी अच्छी देख रे देख देख कईछ काटी एपटे देखो दीटा शागुणा बर्तमान ये अच्छा चलते आगू देखा कौन कौन सब जिन अच्छी लोक भी आसब बुलिया पार्क भी अच्छी देखिए आपण मैंने भी निहाती आसवा बुलिए विजिट करियो निहाती कारण आम जूलोजिकल पार्क एक्चुअली आपण पाने हो कि आपण जे भी साइंस स्टूडेंट से मैंने निहाती बुलिया दरकार पार्क को तो ये आस देखिए कौन अच्छी देखु गाइज औल देखिए बहुत बड़ बड़ औल देखिए एत बड़ बड़ औल मैंने काठ माने गछ से कहते आम छुटिया छुटिया लोक आम आम बड़ हो गलु पूरा देखिए पूरा काबा बोपा मा एमती बर्तमान देखिपारे गाई से आम कोणार्क मंदिर से देखिए चलो गाई ये देखिए कौन अच्छी देखो गाई ये पिकॉक देखिपारे आप बर्तमान ये आमर मयूर चलते पाखक जा आहरी इंटरेस्टिंग लगे बहुत बढ़िया 3टी मयूर देखिए चलो देख गचरे गोटे बसची से आ गोटे ये आसन जा पाखक मत लगुच से पाखक गले पलैब पाटी देखो गाइस मयूर देखिए खोल देखिए मयूर ये तार बोधे बेस ये कर ये कौन ये सब मयूर जातीय ये देखु पक्षी बहुत सुंदर सुंदर चलो जा सेपटे कौन अच्छे बुलिक आसिया गाइस देखु ये आम भालू था भालू रखाई देखिए देखु भालू तो ए पाखक से आसबनी आम चलते आगे सेपट जा देखी आसा भालू को देखिया देखा आगु कौन अच्छी लाइट लगे दे आगुन चलन जा देखी पारे केते बड़ साप देखी पारे देखु अरे एलिफेंट भितर अच्छे
ये जाऊँ कहीं देखिपे बोटिंग भी आपण मैंने आसिक ये सुविधा नहीं पारे बोटिंग सुविधा अच्छी आपण मैंने जाकि बोटिंग करें आपण मैंने एपटे एलिफेंट सेंटर तो ठेकुआ देखा आसतु गाइज बर्तमान दुईटी ठेकुआ शुई देखिए ये बोपा केते ठेकुआ तो हेलो हाय माय नेम इज हे जानता है मेरे को देखिए बहुत सारा ठेकुआ देखिए देखी पार्थे गोटे बड़ बिले भी अच्छी यहाँ बर्तमान आसी पार्क देखा बर्तमान सर्वे करी चलू आम आउ टे आगू जाइए गाइस हरिण भितर अच्छा बहुत मात्रा रे तो चलो बैक कैमरा देखिए आप डियर पार्क ये डियर बोधे देख पलि भितर बहुत देखा जाऊना गोटे कहीं हाँ से देखी पारे बहुत बड़ बड़ बियर देखे दूसरी जूम करके आपन को से पूरा चल देखी पारे संबर गुरा देखिए पशुटी भीतर अच्छी लुचिकी आसुनी आड़े तो गाइस देखो गोटे इंटरेस्टिंग जिनस सब बड़ पक्षी जोटा कि आमर एमुना एमुना उठ एमु पक्षी देखो गाइस देखिए बहुत बड़ हाथ बड़े देखिए ये बहुत फास्ट दौड़े ना बेक बड़े दौड़े देखिए टांगरा देखी पारे फल हाँ देखु बहुत मात्रा देखिए पूरा सबुआड़े हरण से पट लाइन ना माकड़ भी भीतर अच्छा तो माकड़ गुरा चोर गुरा बोधे देखिए खाद्य चोरी नहीं जाऊँ माकड़ मैंने बहुत मात्रा हरिण अच्छा तो आम बर्तमान पूरा एरिया आम बुली सारूँ अलरेडी जूलॉजी पार्क रो तो आम बाहर को जीवु एक्चुअली जूलॉजी पार्क रे बुली बुली पूरा हालत खराब हो गलानी तो अब आम जीवु खाइबु तापरे बाटर साई बाबा मंदिर जाइए घर को बाहर आउ एबे सब कंस्ट्रक्शन काम चलुची देखी पारे ये सब जिनस आमर अधे आगु प्राणी किसी आणिकी ये रखिए तो निहाती भाव में वीडियोटी आपण मानू भल लगी निहाती शेयर करेंगे सब्सक्राइब करेंगे कमेंट मध्यम जनइबे वीडियोटी केमती लगे एक्चुअली टोटल वीडियो आपण मानू यही चैनल मध्यम लॉन्ग है जो वीडियो से मुझे पार्ट पार्ट करी आपण मानू सेंड करी तो आपण मानू वीडियोटी केमती लगे निहाती भाव में कमेंट करेंगे लाइक करेंगे सब्सक्राइब करेंगे जमाई बोले नहीं वेलकम बैक टू माय चैनल तो आम पलि आसलु साई बाबा मंदिर ए साई बाबा को दर्शन करी घर बाहर तो चलतु ए चप्पल धोबू चप्पल स्टैंड बाहर बाबा फूल किणु केते एटा फूल दीटा दे दियो धर मंदिर को एंट्री गलु ए साई बाबा मंदिर देखिए मंदिर बहुत परिष्कार आउ बहुत शांति भी ये ठाकुर को जब दर्शन करिया से आसिले प्रसाद सेवन करिया बहुत सफा देखी पारे आंब देखी पारे ठाकुर मंदिर बंद अच्छी देखी आसे ठाकुर को फूल ये करदेलु आसतु से फोटो उठेबू देखिए साई बाबा मंदिर देखिए
ଗ୍ରହମଣ୍ଡଳ। ଏଠି ଆପଣମାନେ ଆସିକି ଏଇ ଗଛରେ ଆପଣଙ୍କ ମନସ୍କାମନା ପାଇଁ ବାନ୍ଧି ପାରିବେ ଆପଣଙ୍କର ଯାହା ବି ଆଣିଥିବେ ଜିନିଷ। ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଘର ପୁରା ପରିଷ୍କାର ସବୁଆଡ଼େ, ସଫେଇ ବି ଚାଲିଛି ଏପଟେ। ଏଠି ଆପଣମାନେ ମନସ୍କାମନା ପୂରଣ କରିବା ପାଇଁ ଆପଣ ଯାହା ବି ଆଣିଥିବେ ବାନ୍ଧି ପାରିବେ। ଗୋଟେ ସାଇବାବାଙ୍କ ମନ୍ଦିର ବନ୍ଦ ଅଛି ଗାଇଜ, ପୁରା ବୁଲି ବୁଲି ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆମର ଅବସ୍ଥା। ଏପଟେ 2 ଜଣ ପୁରା ଅନ୍ଧାରିଆ ବସିଛ। ଇଏ ଭାଇ କଣ କହିବ, କେମିତି କଣ ଲାଗିଲା? କପିଳାସ ବୁଲିଲ, ସାଇବାବା ମନ୍ଦିର ବୁଲିଲ, ଡିଅର ପାର୍କ ବୁଲିଲ, କଣ କେମିତି ଲାଗିଲା କୁହ? ଭଲ ଲାଗିଲା ସବୁ। ସବୁ ଭଲ ଲାଗିଲା। ଡିଅର ପାର୍କ ଗଲ, କିଛି ନାହିଁ ଏଠି ନାଇଁ। ଆଉ କିଛି ନଥିଲେ ପଇସା ଦେଇକି ଯାଇଛୁ ଆଉ କଣ, ଆମ ପାଇଁ ତ କିଏ ଜଣେ ଇଏ ହେଲା। ଆଉ ଯୋଉ ପାହାଚ ଉପରେ ଚଢିଲ କେମିତି ଲାଗିଲା? ଭଲ ଭଲ ଲାଗିଲା। ମିଡ଼ିଆରୁ ଆଇଛି ନା କଣ, ମିଡ଼ିଆ ବାଲା ଯୋଉ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏବେ ଆମେ କଣ ଖାଇବା? ଯାହା ଦେବେ ଖାଇବା। ଏବେ ବସିଲୁ ଭୋଜନ ପାଇଁ, ପେଟ ପୁରା ଆମର କଣ କଣ କଲାଣି। ଆଉ ଖାଇଲା ପରେ ଯାଇ ଗାଡ଼ି ଗଡ଼ିବ ଭାଇ। ଏବେ ଆସିଗଲା ଦେଖନ୍ତୁ ତ ଖାଇସାରିଲା ପରେ ଆମେ ଏବେ ବାହାରିବୁ। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ଫର୍ ୱାଚିଂ।